सो गाइस, जैसा कि हमने आपसे बोला था कि वीडियो काइनमास्टर का जो हमने कोर्स चलाया था, कोर्स समाप्त होने के बाद मैं इसमें आपको एक साउंड इफ़ेक्ट के बारे में बताऊंगा कि आप नॉन कॉपीराइट साउंड इफ़ेक्ट कहाँ से ले सकते हैं। एंड यहाँ पे अगर आप मीम पेज क्रिएट करते हैं तो उस मीम पेज के लिए आप शॉर्ट वीडियोस कहाँ से ले सकते हैं, वो शॉर्ट मीम्स कहाँ से ले सकते हैं, तो इन सभी के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे। और मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे जो अभी हमारा काइनमास्टर का जो कोर्स चल रहा था उसमें अभी हमारे कुछ पार्ट्स बाकी हैं। जैसे हमें अभी डबल रोल कैसे कन्वर्ट करना है, मल्टीपल फिगर्स कैसे उसमें कन्वर्ट करने हैं, एंड यहाँ पे अभी बहुत सारी चीज़ें बाकी हैं। तो उसको हम नेक्स्ट वीडियो में किसी एक लॉन्ग वीडियो में हम यहाँ पे कवर कर लेंगे, जो कि 1 से 1.5 घंटे की वीडियो होगी। तो आई होप आप लोग उसको भी देख लेंगे और उसको देख के आप अच्छे से अपने वीडियो को एडिट कर सकेंगे। सो यहाँ पे हम बात करेंगे कि जो हमने यहाँ पे म्यूजिक को डाउनलोड किया। मैं यहाँ पे कुछ म्यूजिक आपको सुना दूँ पहले। तो यहाँ पे म्यूजिक को मैं सुनाता हूँ, यानी यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कुछ इस प्रकार से म्यूजिक होंगी। सो ये जो म्यूजिक है, ये सभी म्यूजिक आपने कहीं ना कहीं सुना जरूर हो। सो ये सब जो म्यूजिक हैं, जो आप यहाँ पे फनी इफेक्ट लेते हैं, इन्वेस्टिगेशन लेते हैं, रॉकेट लॉन्चिंग लेते हैं, और जो ये डम डम का आवाज़ आता है, सभी इफेक्ट जो आते हैं, साउंड इफेक्ट जो ये कॉमेडी वीडियोज़ एंड एनिमेटेड वीडियो के लिए यूज होते हैं, तो ये सभी कहाँ से आपको मिलेंगे, तो इसके बारे में हम बात करेंगे। तो इसके लिए आपको मैं सिंपल सा एक तरीका बता रहा हूँ जो बिल्कुल भी आपके चैनल पे इफेक्ट नहीं डालेगा। इसमें कॉपीराइट क्लेम या आपका स्ट्राइक नहीं आने वाला है इस साउंड इफेक्ट को यूज़ करने के लिए। सो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आप अपने प्ले स्टोर पे चले जाइएगा। एंड प्ले स्टोर पे जाने के बाद मैं आपको बता दूं, यहाँ पे जैसे आप प्ले स्टोर पे जाते हैं तो आपको यहाँ पे सर्च बार में टाइप कर लेना है। तो यहाँ पे साउंड इफेक्ट आपको यहाँ पे साउंड टाइप कर लेना है। जैसे हम यहाँ पे साउंड इफेक्ट साउंड करेंगे, साउंड एप्स, सो यहाँ पे आप साउंड इफेक्ट यहाँ के कर सकते हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं कि फनी एसएमएस एंड रिंगटोन, यहाँ पे आप एप्लीकेशन इसको भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं। या तो मैंने जो यहाँ पे अभी आपको एप्लीकेशन दिखाया साउंड इफेक्ट का, उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो उसको डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पे नाइजा साउंड इफेक्ट्स पे क्लिक करना होगा। जैसे हम नाइजा साउंड इफेक्ट्स पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने पहला यहाँ पे इंटरफेस आएगा, और इसमें आप नाइजा साउंड इफेक्ट्स को यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे आपको दिखाना चाहूँ कि मैंने जो डाउनलोड किया वो कौन सा है। तो यह वाला आप इफेक्ट इस एप्लीकेशन को यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। इसको आप जैसे ही डाउनलोड करके इंस्टॉल करेंगे, यानी ओपन करेंगे, सो कुछ इस प्रकार से ओपन आएगा। मेरे यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है, तो यहाँ पे ओपन का ऑप्शन आया, तो आपको इसको ओपन कर लेना है। सिंपल सा इंटरफेस, इसमें कोई भी रॉकेट साइंस नहीं है। यहाँ पे आपको एक प्ले बटन मिल रहा है, यहाँ पे एक डाउनलोड बटन मिल रहा है। आपकी वीडियो के अकॉर्डिंग आप जैसे अभी वहाँ पे इफेक्ट लगाना चाहते हैं साउंड का, वैसे ही आप यहाँ पे आके इस एप्लीकेशन में देख लेंगे कि आपके यहाँ कौन सा साउंड इफेक्ट उस वीडियो में काम करने वाला है। सो यहाँ पे सभी आप देख सकते हैं। जैसे इन्वेस्टिगेशन साउंड इफेक्ट रहते हैं, यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन यहाँ पे लिख दिया है। सो अगर आप कुछ ऐसा वीडियो बनाते हैं जिसमें आप इन्वेस्टिगेशन वाला आप साउंड इफेक्ट लगाना चाहते हो, तो यहाँ पे आप इसको लगा सकते हैं। आप डाउनलोड बटन पे क्लिक करेंगे तो यह आपके फाइल मैनेजर में यहाँ पे सेव हो जाएगा, यानी आपके ऑडियो सेक्टर में आपको सेव हो जाएगा आपके मोबाइल में। आप उसे बाद में किसी भी एप्लीकेशन में उसको मर्ज करके आप यूज कर सकते हैं साउंड इफेक्ट, जहाँ से भी आप अपना एडिटिंग कर रहे हैं। तो यहाँ पर कोई प्रमोशन वीडियो नहीं है, यह बिल्कुल भी प्योर आपके लिए मैंने यह वीडियो बनाया है। इसमें मुझे कोई भी पैसे नहीं मिले इस एप्लीकेशन के थ्रू, ताकि मैं इसका प्रमोशन करूं। इसलिए मैं यहाँ पे बोलूँगा कि यह आपके लिए सिर्फ एक रिकमेंडेशन वीडियो है, ताकि आप अच्छे से अपने साउंड इफेक्ट को यूज करें। क्योंकि आप लोग मैक्सिमम लोग यही करते हैं कि आप यूट्यूब से साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर लेते हैं और वो कॉपीराइट दे देता है, जिससे, या कॉपीराइट भी ना दे लेकिन जैसे आपकी वीडियो वायरल होती है वो कॉपीराइट स्ट्राइक दे देता है, जिससे आपके चैनल टेकन डाउन हो जाते हैं। ऐसे मैंने भी गलतियाँ की है। इस वजह से मैंने सोचा कि क्यों मैं दूसरों को ऐसे गलतियां करने से करूं, और मैं चाहता हूं कि आप भी ऐसी गलती ना करें जो मैंने गलती किया और अपने चैनल को टेकन डाउन कर लिया। इसलिए मैंने आपके लिए स्पेशल वीडियो बनाया कि आप यहां से साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर लें। आई होप आपको समझ में आ चुकी है। चलिए वीडियो कहीं पे समाप्त करते हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में से शेयर कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं।